दिल्ली में बढ़ते डॉग अटैक्स के बाद सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया है। कोर्ट ने आदेश दिया है कि अगले 8 हफ्तों में सभी स्ट्रीट डॉग्स को पकड़कर शेल्टर में रखा जाए। अगर कोई इस काम में बाधा डालेगा तो उस पर भी कार्रवाई होगी, लेकिन असली चुनौती अब शुरू होती है। दिल्ली में करीब 10 लाख स्ट्रीट डॉग्स हैं, जबकि शेल्टर्स की संख्या सिर्फ 20 है, यानी 2000 शेल्टर्स की जरूरत है, जो 8 हफ्तों में बनाना लगभग नामुमकिन है। एक्सपर्ट्स का इसमें कहना है डॉग पॉपुलेशन को कंट्रोल करने का सबसे असरदार तरीका है स्टेरिलाइजेशन और टाइम टू टाइम वैक्सीनेशन। साथ ही जो आक्रामक या बीमार कुत्ते हैं सिर्फ उन्हें ही शेल्टर्स में रखा जाए। अब देखना यह है कि कोर्ट का यह आदेश कितना कारगर साबित होता है। आपको क्या लगता है, क्या 8 हफ्तों में दिल्ली की सड़कें डॉग फ्री हो पाएगी? कमेंट में जरूर बताना।